الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المحجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير، صدق الله العظيم. بزرگ دوستوں، گھروں میں سننے والے ہمارے محترم بزرگ، ہمارے بھائی اور محترم مائیں اور بہنیں، کل آمن الرسول اور اس کے بعد والی جو آیت ہے لا یکلف اللہ نفسا، یعنی سورہ بقرہ کی آخری دو آیتوں کی فضیلت اور عشاء کی نماز کے بعد پڑھنے کے بارے میں ان کا حدیث پاک میں جو ذکر آیا ہے اس کا تذکرہ ہوا تھا کہ عشاء کے بعد اگر کوئی ان دو آیتوں کو پڑھ لیا کرے تو انشاءاللہ یہ اس کے لیے تہجد یعنی قیام اللیل یعنی تہجد کے قائم مقام ہو جاتی ہے. اب اس کی ذرا کچھ مختصر تفسیر اور ترجمہ ہم سمجھیں. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لائے اس کتاب کے اوپر جو آپ پر نازل کی گئی، اس چیز پر جو آپ کی طرف نازل کی گئی، اور اس سے مراد قرآن مجید ہے. یعنی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ وسلم قرآن مجید کے اللہ کی طرف سے حق ہونے کا اور اللہ کی طرف سے نازل کیے جانے کا پورا پورا یقین رکھتے ہیں، پورا ایمان اور ان کا عقیدہ ہے. ذرہ برابر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید کے اندر کسی بھی آیت میں کوئی شک، شبہ، ڈاؤٹ، کوئی تردد نہیں. والمؤمنون، اور تمام مسلمان بھی یہی عقیدہ رکھتے ہیں. چنانچہ آج بھی ہمارا الحمدللہ یہ عقیدہ ہے کہ قرآن مجید جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا ہے، اور قرآن مجید کے اندر جتنی باتیں بیان فرمائی گئی ہیں ان تمام باتوں پر ہمارا ایمان ہے. قرآن اللہ کا کلام ہے، اس پر بھی ایمان ہے، اور قرآن مجید کے اندر جتنی چیزیں بیان فرمائی گئی ہیں ان تمام کے اوپر بھی ہمارا ایمان ہے. یہ جملے کے اندر گویا میں سمجھ لیجئے ایمان مجمل کا بیان ہوا، ایمان مجمل. اب اس کے بعد کلن آمنہ باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ میں ایمان مفصل کا تذکرہ ہے. کلن آمنہ، سب کے سب ایمان لائے، سب کے سب یعنی خود رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ وسلم بھی اور تمام مؤمنین، اس وقت جو حضرات صحابہ تھے وہ تمام، اور انشاءاللہ قیامت تک جتنے بھی ایمان والے ہیں وہ سب کے سب، سب ایمان لائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر، یعنی اللہ وحدہ لا شریک لہ ہے، ان کے ذات عالی کے اندر ذات میں بھی کوئی شریک نہیں، ان کے صفات میں بھی کوئی شریک نہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی اپنی وحی کے اوپر ایمان ہے، اللہ کی ذات عالی کے اوپر ایمان ہے، اور تمام مؤمنین بھی یہی ایمان رکھتے ہیں. وہ ملائکتہ، اور اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ وسلم اللہ کے فرشتوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں،
कि अल्लाह के फरिश्ते बिल्कुल अल्लाह के नूरानी मखलूक है जो कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते, और जो काम उनके हवाले कर दिया गया है और जो ज़िम्मेदारी उनको दे दी गई है उसको पूरी करते हैं। ला यासून अल्लाह फ़ीमा अमरहुम वयफ़अलून मा युमरून, 28 पारे में सूरह तहरीम के अंदर उनके बारे में अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया। वकुतुबिही, और सब के सब ईमान लाए अल्लाह की किताबों के ऊपर। अल्लाह की किताबों यानी जितनी भी अल्लाह ने किताबें नाज़िल फरमाईं, जिनमें चार किताबें बहुत मशहूर हैं, कुरान मजीद सबसे ज़्यादा, उसके बाद तौरात, ज़बूर, इंजील, और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर जो छोटी छोटी किताबें जिनको सहीफ़े कहे जाते हैं जो नाजिल किए गए, उन सब के ऊपर भी हर एक ईमान लाया है और ईमान रखता है। चुनांचे आज हमारा भी ईमान आमन तो बिल्लाह मलाइकते ही ईमान मुफसल के अंदर ही आता है, आमन तो बिल्लाह मलाइकते ही व कुतुब ही व रसूल ही, उसके बाद रसूल व रसूल ही, और अल्लाह के तमाम रसूलों पर भी ईमान लाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की तस्दीक फरमाते थे, और क़ुरान पाक में उनका तज़किरा आया उनकी तस्दीक के मुतालिक, लिहाजा किसी भी रसूल पर हम इनकार नहीं करते, किसी भी रसूल का इनकार नहीं करते, तमाम रसूलों के ऊपर, तमाम नबियों के ऊपर ईमान रखते हैं। लानफर को मैना हाजिर में रसूल, हम रसूलों में किसी के दरमियान तफरीक नहीं करते, यानी ऐसा हमारे यहाँ नहीं है कि किसी पैगंबर को माना किसी का इनकार कर दिया, जैसा कि यहूद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का नबी मानने के लिए तैयार नहीं, नसारा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं, और फिर ये दोनों के दोनों यहूद और नसारा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके तशरीफ़ लाने की पेशीन गोइयाँ और जिनके तशरीफ़ लाने की बड़ी बड़ी वाज़ह अलामत हैं, तौरात में भी है, इंजील में भी है। होना तो ये चाहिए था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सबसे पहले वो ईमान लाते, इसलिए कि उनके पास किताब थी, उनके पास अलामतें थी, उनके पास पेशीन गोइयाँ थी, लेकिन नहीं लाए। न नसारा आम तौर पर लाए और न यहूदी आम तौर पर लाए, बल्कि अक्सर ने इनकार किया। हम ये नहीं करते अल्हम्दुलिल्लाह। ला नफरिकु बैन अहदिन मिन रुसुलि, ये उम्मत के फ़ज़ाइल में से बहुत बड़ी चीज़ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सब रसूलों को अल्लाह का रसूल मानते थे, और आपके हज़रात सहाबा, और आज भी तमाम मोमिनीन तमाम रसूलों के ऊपर ईमान लाते हैं, किसी भी एक रसूल का इनकार नहीं करते। सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम को भी हम अल्लाह का नबी और रसूल मानते हैं, सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह का रसूल नबी मानते हैं, बड़े एहतराम से उनका नाम लेते हैं, जब भी उनका पाक नाम आता है इज़्ज़त के साथ हम अलैहिस्सलाम अलैहिस्सलाम उनके नाम के साथ, इसलिए हमारे यहाँ कोई तफरीक नहीं। अलबत्त तिलक रसूल फ़ज़लना बाज़ हमारा आबाद है, तीसरे पारे की पहली जो आयत है, ये बात अलग के दर्जात हैं, लेकिन हम किसी का इनकार नहीं करते। ला नफर्रिकु बैन अहदिन मिन रुसुलिही, लिहाजा सब के ऊपर हमारा ईमान है। फिर उसके बाद वक़ालू समिअना वअतअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर, ये जो जुमला है ये वही जो लिल्लाह माफ़ी समावात व माफ़ी अर्ज़ वहीं तुब्दु माफ़ी अनफुसिकुम व तख्फू युहासिबकुम बिहिल्लाह, इस आयत शरीफ़ पर हज़रात सहाबा को दिल के अंदर जो गम पैदा हुआ था और जो फ़िक्र पैदा हुई थी कि आयत शरीफ़ा के ज़ाहरी अल्फाज से ये मालूम होता है कि हमारे दिलों के अंदर जो गैर इख्तियारी तौर पर खुद ब खुद वसाविस आते हैं, और वो वसाविस कभी कभी बड़े ख़तरनाक होते हैं, कभी अल्लाह के ज़ात आली के बारे में आते हैं, और कभी नवालम किसी चीज़ों के बारे में आ जाते हैं, और हज़रत साहबा ने बाकायदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत अक़दस में हाज़िर होकर अर्ज़ भी किया कि अल्लाह के रसूल हमारे दिलों में ऐसे वसाविस आते हैं, ऐसे वसाविस ख़तरनाक किस्म के आते हैं कि हम उनको ज़बान पर लाना भी पसंद नहीं करते, और हम इसके बजाय ये पसंद करते हैं कि हम कोलसे बन जाए, जलकर ख़त्म हो जाए, लेकिन जो दिल में वसवसा आया है हम उसको अपनी ज़बान पर कभी ना लाएँ। तो नबी करीम हज़रत साहबा घबराते थे, ये तो बड़ा ख़तरनाक वसवसा है जिससे हमारा ईमान भी बाकी रहा कि नहीं रहा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी ये बात सुनकर कि तुम्हारे दिलों में ये वसवसे आते हैं और तुम अपनी कैफियत ये बयान करते हो कि तुम उसको हरगिज़ पसंद नहीं करते, पसंद तो क्या उसको ज़बान पर लाना भी तुम तैयार नहीं हो, इसके बजाय तुम ये चाहते हो कि मर जाए हम, जलकर हमारा कोलसा बन जाए,
लेकिन ये वसवसा जो दिल में आया कभी भी जमात पर नहीं रहेंगे। चौधरी पाक ने यह सुनकर इरशाद फरमाया कि घबराने की बात नहीं है, ज़ालिकल ईमान और कमा क़ाल अलैहिस्सलाम, ये तो ईमान है, यानी तुम्हारे दिल के अंदर ईमान इतना मजबूत है अल्लाह की ज़ात आली के मुतालिक और गैब के मुतालिक, जन्नत दोज़ख़ के मुतालिक इतना मजबूत ईमान है कि शैतान उसके ख़िलाफ़ तुम्हारे दिल में वसवसा डाल रहा है, लेकिन तुम्हारे दिलों में ईमान इतना मजबूत है कि उस वसवसे को तुम और तुम्हारा दिल कबूल ही नहीं कर रहा है। लिहाजा जब कबूल ही नहीं कर रहा है तो उसके मुताबिक अमल करना तो बहुत दूर की बात है, बस यही ईमान की अलामत है। तुम्हारे दिल में ईमान है तभी तो तुम ये कह रहे हो कि वसवसे को ज़बान पर लाना भी पसंद नहीं करते। तो खैर बहरहाल हज़रत सहाबा को इसी पर फिक्र पैदा हुई कि गैर इख्तियारी तौर पर जो इस कस्म के वसवसे आते हैं इस पर हमारा मुआखज़ा होगा, मुहासबा होगा, तो हमारा क्या हाल बनेगा क़्यामत में, हम तो बिल्कुल क़्यामत के मैदान के अंदर हलाक बर्बाद हो जाएंगे। तो नबी के अनुसार ने फरमाया कि अभी तो तुम आम ये जो आयत शरीफ़ नाज़िल हुई है वही तुब्दु माफ़ी अनफुसकुम और तुख़ु हासिबकुम बिल्लाह फ़यग़फ़िरु लिमन यशा व युअज़्ज़िबु मन यशा वल्लाहु अला कुल्ली शैइन क़दीर। के बल ईमान लाओ और समीना व अताना गुफराना का रब्बना व इलैका अल-मसीर कहो, समीना व आसीना मत कहो, बस तुम्हारा काम इताअत है, कुरान पाक की आयतों पर ईमान लाना है। चुनांचे हज़रात सहाबा ने फौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान सुनकर हर एक ने ये कहना शुरू कर दिया, समीना व अताना गुफराना का रब्बना व इलैका अल-मसीर, ये अल्लाह आपने जो हुक्म नाज़िल फरमाए हमने सुन लिया और हमने मान लिया, चाहे हमारी तबीयत पर बोझ हो रहा है मगर हम मान रहे हैं। अलबत्ता गुफरान का रब्बना व इलैका अल-मसीर, इस हुक्म की तामील में और इस हुक्म पर अमल करने में अगर कभी हमसे कुछ कोताही हो जाए, गैर इख्तियारी तौर पर उसके अंदर कुछ कमी हो जाए, तो अल्लाह हम आपसे मगफरत तलब करते हैं और आप ही की तरफ हमको लौट कर आना है। तो हज़रात सहाबा ने जब ये कहना शुरू किया और उनकी ज़बानों पर ये बात आई तो इसके बाद वाली आयत है ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा इला आखिरी नाज़िल हुई है, कि जिसके अंदर ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन के अंदर उनको बता दिया गया घबराने की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह ताला ऐसी ही चीज़ों का मुकल्लब बनाते हैं कि जिस पर इंसान को कुदरत हो, गैर इख्तियारी वसवसों के ऊपर इंसान को कुदरत नहीं है तो अल्लाह ताला उसको मुकल्लफ नहीं बनाते। लिहाजा फिर रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना वख्ताना, और फिर उसके अंदर दुआएँ के अंदर बताया गया ये सब माफ़ है, और फिर बाकायदा हमेशा के लिए एक हुक्म नाज़िल फरमा दिया गया कि गैर इख्तियारी वसाविस के ऊपर कोई गिरफ्त नहीं, कोई पकड़ नहीं, कोई इंशाअल्लाह मुहासबा नहीं होगा। तो ये दो आयतें जो हैं आमन रसूल और इसके बाद वाली दूसरी जो आयत है, पहली आयत के अंदर हज़रात सहाबा की जो इताअत शियार तबीयत थी और उन्होंने फौरन समीना व अताना कहना शुरू कर दिया उसमें उनकी मज़ह और उनकी तारीफ़ की गई है कि हज़रात सहाबा कितने दिल के साफ हैं और कितना उनके अंदर इताअत और फर्मा बरदारी का मादा कूट कूट कर भर दिया गया है, कि अगर चूँकि तबीयत पर बोझ है मगर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम समीना व अताना कहो और मान लो बस, तो फौरन मान लिया उन्होंने, ज़र्रा बराबर बहस मुबाहसा आर्ग्यूमेंट और ज़र्रा बराबर कोई अपनी तरफ से नाफरमानी का इजहार नहीं किया, फौरन इताअत शियार मोमिनीन ने समीना व अताना कह दिया। अल्लाह सुबहान तआला को उनका ये कहना इतना पसंद आया कि बाकायदा अल्लाह सुबहान तआला ने आयत करीमा के अंदर समीना व अताना गुफरान करब बना वे लेकिन मसीर उनके जुमलों को नकल फरमाया और उनके जुमलों को नकल फरमा कर उनकी तारीफ़ फरमाई कि ये मोमिनीन हज़रात सहाबा इतने ईमान में पुख्ता है और इतना उनके अंदर इताअत का मादा है कि उन्होंने जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनी तो सुनने के बाद फौरन समताअत के लिए तैयार हो गए और फौरन कहना शुरू कर दिया कि बेशक हमने सुन लिया और सुनने के बाद हमने इताअत कर ली। तो पहली आयत के अंदर हज़रात सहाबा की इताअत की तारीफ़ फरमाई है और दूसरी आयत के अंदर ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन जो इश्काल पैदा हुआ था उनके दिलों के अंदर उसका जवाब है ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन, इंशाअल्लाह ज़िंदगी रहे तो बाद में उसका मुज़ाकरा होगा। तो खैर बहर इस आयत शरीफ़ के अंदर ईमान मुजमल भी है, ईमान मुफसल भी है और हज़रात सहाबा की तारीफ़ भी की गई है। हम भी मोमिनीन के अंदर इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह यकीनन शामिल है, वल मुमिनून कुल्लुन आमना के अंदर हम भी हैं,
लिहाजा हमारा भी यही हमेशा हाल होना चाहिए कि जब भी हमारी ज़िंदगी के अंदर कोई बात पेश आ जाए, कोई मसला पेश आ जाए, हमारे दिल का जज्बा कुछ और हो और शरीयत का हुक्म कुछ दूसरा हो, तो फौरन हम अपने दिल के जज्बे को ख़त्म कर दें। अपने दिल के जज्बे को ख़त्म करके फौरन समझना वाताना गफरान कर बना वेरे के मसीर कहकर अपने आप को शरीयत के सामने झुका दें, और जो शरीयत का हुक्म हो बज़ाहिर चाहे उस पर अमल करने के अंदर नुकसान हो, बज़ाहिर तबीयत के ऊपर बोझ हो और बहुत भारी पड़ रहा हो, मगर कभी भी कुरान के मुकाबले में ना आए, शरीयत के मुकाबले में ना आए, और कभी यूँ ना कहें कि हमसे नहीं हो सकेगा, बल्कि यूँ कहना चाहिए कि हम ये सुना और करेंगे इंशाल्लाह, और करेंगे। अलबत्ता इंसान है, इंसान होने के नाते उसमें जो कमी रह जाए, कोताही हो जाए, अल्लाह गफराना का रब बना, आप हमारी मगफरत फरमा दीजिए। तो इंशाल्लाह जब भी हमारे सामने कोई बात आ जाए, कोई मसला आ जाए, शरीयत की बात आ जाए, फौरन उसको तस्लीम कर लिया जाए, हमेशा का मिजाज हमारा ये बन जाना चाहिए, और फिर उसके बाद उस पर अमल की कोशिश भी होनी चाहिए, और अमल करने में भी कुछ कमी कोताही हो जाए तो अल्लाह ताला से मगफरत तलब करें, अल्लाह ताला से तौबा करें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारी तौबा कबूल करेंगे, माफ़ फरमा देंगे। ये ईमान वालों की खासियत होनी चाहिए जो इस आयत शरीफ में बयान फरमाई है, लिहाजा हर ईमान वाले की तबीयत यही होना चाहिए। अल्लाह मुझको और आपको पूरी उम्मत को समझना वाताना पर अमल नसीब फरमाए, शरीयत के सामने अपने आप को मिटा देने और शरीयत के सामने अपने आप को झुका देने और शरीयत को आगे रखकर उसके पीछे चलने का जज्बा हमारे दिलों में हमेशा हमेशा कायम रहे, दायम रहे, और उसी के मुताबिक हमारा अमल होता रहे। अलबत्ता फिर उसमें जो कमी हो जाए, कोताही हो जाए, दिल के इरादे तो अमल करने का था मगर अमल करने में कुछ कमी कोताही हो गई, तो फिर अल्लाह ताला से तौबा करें, इस्तिग़फ़ार करें, माफ़ी मांगें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला माफ़ फरमा देंगे। लेकिन पहला जवाब हमारा समझना वाताना होना चाहिए। अल्लाह ताला मुझको भी ईमान नसीब फरमाए, सुनने वालों को भी ऐसा ही ईमान अता फरमाए, और आज तक हमसे जो कुछ कमी कोताही हुई, यकीन हम नहीं कह सकते कि हमने कुरान पाक के हर हुक्म पर हर तरीके से कामिल तरीके से अमल कर लिया, हर हदीस के ऊपर कामिल तरीके से अमल कर लिया, यकीनन इसमें कोताही है और यकीनन इसके अंदर कमी है। तो अल्लाह ताला से हम दुआ करें, माफ़ी मांगें कि अल्लाह उस कोताही को कमी को माफ़ फरमा दे। कभी हो सकता है बिल्कुल हुक्म के खिलाफ भी हो गया हो, मगर दिल का जज्बा हुक्म के खिलाफ जानबूझ कर करने का नहीं था, हो गया है बाय मिस्टेक, तो अल्लाह ताला इंशाअल्लाह हम तौबा करेंगे तो अल्लाह माफ़ फरमा देंगे। अल्लाह ताला हमको कुरान से हिदायत अदा फरमाए, और हमेशा हमेशा के लिए हमारा मिजाज, हमारे घर वालों का और हमारे मुतअल्लिकीन का मिजाज समझना वाताना का बन जाए, इसकी हमें बहुत कोशिश करना चाहिए, और हमेशा इसकी दुआ भी मांगते रहना चाहिए कि अल्लाह हमको समत नसीब फरमा, हमको समझना व आसना वाली सिफत न हो कि हम यूँ कहें कि सुन तो लिया मगर हम मानेंगे नहीं, माज़ल्ला ये कैफियत हमारी न हो। अल्लाह ताला हम सब की इस्लाह फरमाए और अमल की तौफीक अता फरमाए। اللهم آمين سبحان الله بحمده سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا رب